आज की रात मजा उसका आँखों से लीजिए। इन सालों चूहों ने खेतों में आतंक मचा रखा है। साले पेड़ को छोड़ रहे हैं और दाने को निकालकर अपनी कोठियां भर रहे हैं। ये साला चूहा बड़ा ही आलसी है। सारे भाई काम से काम कर रहे और ये साला आराम फरमा रहा है। तभी उसकी मम्मी आती है और उसके पिछवाड़े को लाल कर देती है। और मम्मी के आगे उसके पापा की भी नहीं चलती तो साला गुस्से में जाता है और सूरजमुखी के पेड़ के नीचे आराम फरमाने लगता है। लेकिन तभी फसल कटने को आ जाती है और हार्वेस्टिंग होने लगती है तो सभी अपना बोरियां बिस्तर लेके खिसकने लगते हैं। लेकिन भागने के चक्कर में अपने पापा जी को छोड़ जाते हैं और इसके पापा को दिखाई नहीं देता तो साला उल्टा खिसकने लगता है। और मशीन की चपेट में आ जाता है। तभी वही नालायक बच्चा अपने पापा को बचाने जाता है लेकिन वो तो पुलियों में बंध चुका है। शेर अपने डिजाइन छोड़कर ही भाग जाता है। हिरण पानी पीना छोड़कर भाग जाती है। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? बाप रे! जिराफ भागता है। जंगल के सारे जानवर ही भागने लगता है। डर सबको लगता है क्योंकि आज शिकारी प्लेन लेकर शिकार पर आया है। सिस्टम पार देंगे। लेकिन शिकारी खुद ही शेर के दहाड़ से डर जाता है। ओए मम्मी रे! बंदर शिकारी का मजाक बनाकर हंसने लगता है। तेरी बहन का! रुक, तेरे को बताते तेरी माँ की। शिकारी बंदर के बमलाल करने ही वाला था। भारी मिस्टेक हो गया सर। लेकिन बंदर की मम्मी ने उन्हें डरा कर पेड़ पर उठा दिया। दोनों शिकारी अपनी जान बचाकर एक शेर के आगे जाकर पड़ते हैं। स्वागत तो करो हमारा। शेर दोनों को भगा भगा कर जंगल से भगा देते हैं और सभी जानवर हंसने लगते हैं। ये चाचा पानी छोड़ के घर के अंदर ही नौका चलाते हैं। अरे बाबा! इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। चल चाचा अपने छोटे मालिक को लेकर हिरण शिकार पर आते हैं। ये क्या हो गया? लेकिन हिरण छोटे मालिक के ऊपर से ही भाग जाता है। मेरे साथ अन्याय हुआ है। छोटे मालिक हिरण की मधुर आवाज के प्यार में आकर नंबर लिख 9897 पेड़ पर चढ़ जाता है। नीचे से हिरण पेड़ को ही काट देता है। ये भगवान क्या जुल्म है? हिरण छोटे मालिक के घर में उनके ही पेंटिंग में घुस जाता है। रोम रोम भाइयों। रुक, तेरे को बताते तेरी माँ की। छोड़ मुझे जाने दो मेरे संवरिया। गोल गोल घूमकर हिरण छोटे मालिक के ही वम पर आग लगा देता है। तेरी बहन का! ये क्या बात करते हैं यार? हिरण के बदले में छोटे मालिक चाचा के वम पर ही तीर घुसा देते हैं। आई एम सॉरी बाबू। सिर्फ तीर ही नहीं, चाचा के सर पर भी छोटे मालिक का तोप जाकर पड़ता है। तब जाकर चाचा अपने नौकरी छोड़कर जाते हैं। गिलहरिया अखरोट उठा के अपने घर को जाते हैं। लेकिन उनका घर वहाँ पर नहीं होता है। ये क्या बात करते हैं यार? और वह लोग ढूंढते हुए जाते हैं और देखते हैं इंसानों ने पैरों को काटकर नदी में भीगा के रखा है। अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। फिर वह अपने घर को ढूंढने की बड़ी कोशिश करते हैं मगर नाकाम होकर थक जाते हैं। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। इस पेड़ को मशीन के अंदर काटने के लिए लाते हैं। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? मम्मी रे! और वो दोनों बच के भागते हैं बाल बाल बच गया रे देवा। और फर्नीचर के रूम पर आते हैं। ये क्या है? अरे बाबा! मेरे को जाना पड़ेगा। ये गिलहरी इस पेड़ को बचाने की कोशिश करता है ये सब क्या देखना पड़ रहा है? रोम रोम भाइयों। मगर ये तो छमिया बन गया। ये लोग फर्नीचर लेकर जा रहे थे और ये दोनों चालाकी करके गाड़ी का पेट्रोल निकाल देते हैं। अब देख तू। और वह लोग पेट्रोल लेने वापस आते हैं। इसी का फायदा उठाकर दोनों गिलहरी सभी फर्नीचर को पेड़ की जगह खड़ा कर देते हैं जीजा जी का होटल है। और उसके ऊपर वह दोनों मस्त टीवी देखते हैं। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।